हाँ हमें तो तले ही रही जाइलु अधारे और जस्ट टिके वाटरफॉल के पलाला। सो हेलो एवरीवन, व्हाट इज अप? आउ केनता अच्छे सब भल अच्छा तो आई होप भल ही थो। टे थंडा ही बोले पंखा चल राति पंखा तले ही शुई पड़ी बोले ये नाक जमी कि टेंशन कथा नुहे से डेली हेसी एंदा याद टाइम हो सकाल 6:30। तो एतकी जल्दी मी व्लॉग स्टार्ट करवार कारण यहाँ हूँ कि नुआ गोटे जाके जीमा देखमा से जगह मुई भी कहे नहीं जे पहला थर मुई भी माने पहला थर ही जीमी आउ केते जो नुआ आसुछन व्लॉग रे नुआ वाला पुराना लोग किंतु फिर आसुछन तो देखमा किए जे तो आउ टिके परे से माने आउछन से मनकर कॉलेज थिला तो बेटामी से मन को ताबरे टिके परे बाहरमा आइनु देखमा न्यू जर्नी न्यू व्लॉग मोर स्टाइल रे गोटे से जगह के किन जगह के जाऊँ सेटा तो टाइटल और थंबनेल देखिकी ना तुम मैंने जानी पके थी ना ऑब्वियसली यदि क्लिक कर लाइक और सब्सक्राइब और शेयर कर दो कमेंट कर दो भल भलटा तो ई लाइन भी सब बेले कहवार के भावुथी कि सब ब्लॉग रे कहमी कि टाइटल और थंबनेल देखिकी ना तो मैंने जानी पार्थी कि आम केन के जाऊँ लेकिन तो सब बेले ही भूली आसी तो ई ब्लॉग रे पूरा याद करिकिना रखिली कि इटा कहवार अच्छे माने अच्छे जिन माने भी मोर इंस्टा हैंडल के फॉलो नहीं करी इनु फॉलो करी पकाव भल भल फोटोज ट्रैवल फोटोज और रील्स वीडियोस माने देखवार लगी देखी पार चेक करी पार भल लगले फॉलो करी पार एंता किसी बाध्य नहीं न फॉलो करो बोली। It was really hard to wake up in the morning, but when it comes to traveling, me and my friends do that in any way. So finally, after a long time, after a long time, I am traveling, and today I just want to go for a ride. You know, just want to feel the air, the mountains, the waterfall, and most important, the water droplets of rain on my face. Actually, we all are a little bit hungry, so we stopped at Bhatli to have our breakfast. हटी उठा भी हीरा After that amazing spicy breakfast और वो कड़क वाली चाय, it is time to hit the road again and head towards our destination. हमने बस स्टार्ट ही किया था कि everything looks beautiful, so beautiful. And after driving some time, we reached near Nalichuan Waterfall, and here we go.
गोटे पचरे ही तो बटे काट कुटा काटू से गूगल मैप्स सहारा एतकी दूर तो आइलु न आगे फिर यहाँ आमको निजके ही खोजबार के पड़वा आम निजे भी नहीं जानी केनाड़े जाऊँ रास्ता दिशुचे जाऊँ आउ पचरे भी नहीं कहा कि केनु अच्छे काଣା पानी रा तो आवाज आसूचे पान रा कथा नहीं आम ठीक जाऊँ कि ना देखवार अच्छे ना हाँ हेटा तो आखे पाखे तो पानी थी बाकी मेन केन लोकेशन है हेटा जानवर कथा ना दादा ये झरनार रास्ता केंडा है ये सीधा है तो हो ठीक है धन्यवाद दादा हाँ ठीक है आई क्यों टिके ट्रैक ना कले भी कंता भल लगवानी टिके जो जो पानी पड़वार आवाज आयला ना टी जोश आयला ना पिला मन कर भितर अबे ही नटा है बे ए छोटे वाटर क्रॉसिंग जूता यदि पिंचू बे जूता पिंचू कंधा कर माइनु हां जा देख के ना जीवू खाली देख ना देखली ना इस मुझे ऐसे रहिए चार गिलास हो रहा हलू जे मोजीटा हलू जे पड़ी थी देखो हां मोची वाली अरे ओ भाई हैशटैग मोची वाली है हैशटैग मोची वाली अरे कहना क्या चाहते हो हमें पले आलू अधा दूर तो आई क्यों लेखा लगुचे याडे वाटरफॉल और याडे व्यू देखो भाई भाई तले पानी पड़ी कम से जाऊे से ना पूरा मंदिर गोटे दिसला न जमा मंदिर जमा सुन सुन है जन आम तलकी जेन उतरूला है जन पानी जाइला तक डेगले तो सीधा सीधा हमा बोले पानी सीधा सीधा है तो वाटरफॉल है ना It was all about the view, and when we reached the top, it was all worth it. हमें तो तले ही रही जाइलु अधारे और जस्ट टिके ऊपर के आसलु कि व्यू देखो केंता अच्छे जे वो इड़ा से मंदिर है दिवाली वाला क्या गोटे पूजा आसी कहे रोशन इनु वाटरफॉल के पले आला
ये चल ही ना परवर। I hope you all loved the video, and if you loved the video, then do like, comment, share with your friends, and subscribe to my channel for amazing videos like this. Thank you so much for watching this video.